आज हम देखते हैं आपके कान एकदम स्वस्थ हैं या फिर नहीं। अभी मैं आपको एक आवाज सुनाऊंगा, आपको पहचानना है कि वह किस जानवर की आवाज है। अगर आपने बता दिया कि यह किस जानवर की आवाज है तो आपके कान अभी तक एकदम स्वस्थ है। तो अब इस आवाज को सुनिए। अब बताइए यह किस जानवर की आवाज है। लेकिन उसे देखने से पहले जो मेरा सच्चा भक्त है वह मुझको लाइक सब्सक्राइब करेगा। जो मेरे सच्चा भक्त नहीं हो वह वीडियो ऊपर कर देगा। तो दोस्तों, ये इस जेब्रा की आवाज है। जिसने पहले पहचान लिया है वह वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो।